देख तो नहीं रहे ना? नहीं देख रहे। वाह बहुत दिन बाद। ठीक है इधर एक फोटो खींच दे। ठीक है। अरे ये पानी है क्या? बारिश के लिए बहुत मजा होता है। हाँ ठीक है। दो बेटा उसको गया। अरे ये पानी नहीं है, दारू है। ठीक है रुक चले, तू कभी ना रुक। तू तो हंस गया। क्या हो गया था उसको? कुछ करना पड़ेगा। रुक